अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो है मैंने बहुत यूनिक और क्रिस्पी सी जो है कुल्फ़ी की रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें कुलसूम किचन। टिकटॉक अकाउंट को फ़ॉलो करें, फेसबुक पेज को जो है फ़ॉलो करें और जो है रेसिपी जो है ज़रूर ट्राई करिएगा आप लोग। ये बहुत ही मज़ेदार और अच्छी बनी है। बच्चे जो है इसे बहुत शौक़ से खाएँगे। तो चलें इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले जो है मैंने बोनलेस चिकन को जो है बॉयल कर लिया था। उसमें लहसुन और काली मिर्च डाल के और फिर उसके रेशे कर लिया। उसे हम फ्राई कर रहे हैं 2 चम्मच ऑयल के अंदर। और फ्राई करने के बाद ये वेजिटेबल इसके अंदर डाल रही हूँ मैं, जिसमें गाजरें हैं, बंद गोभी है, शिमला मिर्चें हैं। इनको इसमें डाल के इसे भी हल्के से फ्राई करेंगे हम। फ्राई करने के बाद इसमें बेसिक मसाले जो हैं वो ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे जो है अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। अब इसे मिक्स करते हैं चिकन के साथ, अच्छे से फ्राई करते हैं ताकि जो हमारी सब्ज़ियाँ, क्योंकि मैंने फ्रोज़न सब्ज़ियाँ ली हैं तो ये अच्छे से जो हैं सेट हो जाए, बर्फ़ इसकी घुल जाए। फिर इसके अंदर मैंने मिक्स हर्ब डाले हैं, इससे फ्लेवर जो है कुल्फ़ी में बहुत मज़ेदार और टेस्टी आएगा। फिर इसके बाद पेपरिका पाउडर लिया है, ये डालेंगे इसके अंदर। पेपरिका पाउडर डालने के बाद जो है हम इसके अंदर जो है ब्लैक पेपर डालेंगे। और ब्लैक पेपर डालने के बाद जो है इसमें मैंने जो है चिली फ्लेक्स डाली है। आप मसाले अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम सॉल्ट डालेंगे इसके अंदर हस्बे ज़रूरत और इसको मिक्स करेंगे पहले हम, ताकि मसाले जो हैं अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाएं। और मिक्स होने के बाद जो है इसके अंदर हम चिली सॉस और सोया सॉस डालेंगे। ये तकरीबन मैं 2-2 चम्मच के करीब डाल रही हूँ। और इसको डालने के बाद इसे हम मिक्स करेंगे और फिर इसे ठंडा करने के लिए हम रख देंगे, ताकि हमारी वेजिटेबल ठंडी हो जाए तो हम इसे जो है अच्छे से कुल्फ़ी की शेप में लेके आएँ फिर। तो यहाँ पे देखें वेजिटेबल ठंडे हो गए थे, तो हमने ये 2 अदद बड़े साइज़ के आलू लिए थे, उसे बॉयल कर लिया था और मैश कर लिया था। अब इसके अंदर इसे डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे वेजिटेबल के साथ और चिकन के साथ। तो हम हाथों की मदद से इसे मिक्स करते हैं ताकि अच्छे से मिक्स हो जाएँ। और यहाँ ये मिक्स हो चुका था तो इसके अंदर मैंने जो है थोड़े से जो हैं क्रम्स डाले हैं, ब्रेड क्रम्स। और इसके अंदर 2 से 3 हरी मिर्चें हैं, वो चॉप करके डाल दी हमने। इसको अच्छे से अब हम मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद जो है फिर हम इसको जो है अपनी कुल्फ़ी बनाएंगे। तो यहाँ ये भी मिक्स हो चुका है अच्छे से। अब हम अपने हाथों को हल्का सा ऑयल से ग्रीस करेंगे और थोड़ा सा मसाला लेके तो ये कुल्फ़ी आइसक्रीम स्टिक लेंगे और उसके ऊपर इस मसाले को सेट करेंगे, कुल्फ़ी की शेप लेके आएंगे। तो अब हम दूसरा एक बना के आपको दिखाते हैं। यहाँ पे मैंने जो है मसाले की पहले बॉल बना ली है, फिर आइसक्रीम स्टिक लेंगे और इसको इस तरह से इसके ऊपर लगा के और फिर इसको अच्छे से हम सेट करेंगे, कुल्फ़ी की शेप देंगे इसके। ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनी थी। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों को ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि आपको पता है बच्चे जो है नई नई डिशों की फरमाइश करते हैं, तो उसमें एक ये भी डिश ऐड हो गई है। तो यहाँ पे इसे कुल्फ़ी की शेप देते हैं, पहले हम अच्छे से इसे सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे पहले अच्छे से इसके स्टिक के ऊपर जो है इसे लगा देते हैं, ताकि फ्राई करते में ये आराम से फ्राई हो जाए। तो ये देखें ये सेट हो चुकी है। तो ये देखें ये कुल्फ़ी इसी तरह से मैं सारी अपनी कुल्फ़ियाँ रेडी कर लेती हूँ। ये देखें इस तरह से बन गई है और ये बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गई है स्टिक के ऊपर। तो ये देखें ये मेरी तकरीबन 6 से 7 बन गई हैं। अब हम इसकी कोटिंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने जो है क्रम्स जो हैं वो ग्राइंड कर लिए थे, फ्रेश लिए मैंने, और अंडा बीट कर लिया था। उसके अंदर जो है मैंने ब्लैक पेपर और सॉल्ट डाला था थोड़ा सा। और यहाँ पे इसे सेट करते हैं ताकि हमारी कोटिंग करें हम इसकी। तो अब हम एक अपनी कुल्फ़ी लेंगे और पहले उसको अंडे के अंदर डीप करेंगे। और अंडे का डीप करने के बाद फिर हम ब्रेड क्रम्ब के अंदर इसको डीप करके इसकी अच्छे से कोटिंग करेंगे। तो इसको इस तरह से ऊपर डाल देते हैं क्रम्स को, ताकि अच्छे से सेट हो जाए, इसके ऊपर लग जाए। और बाकी का हम झाड़ देंगे। अब दूसरी तरफ से भी अच्छे से हम जो है इसकी कोटिंग कर लेते हैं, क्रम्स लगा देते हैं इसके ऊपर और इसे अच्छे से झाड़ देते हैं। ये देखें इस तरह से जितनी भी बाकी मेरी कुल्फ़ियाँ उनको इस तरह से मैं कोटिंग कर
देखें इस तरह से बाकी कुल्फ़ियों को भी मैंने रेडी कर लिया है। अब इसे थोड़ी देर के लिए हम फ्रिज में रखेंगे ताकि थोड़ा सा सेट हो जाए, फिर इसके बाद फ्राई करेंगे। आप लोग चाहें तो इसे 1 महीने के लिए फ्रीज़र भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये 2 घंटे हो गए थे इसे रखे हुए, तो अब हमने ऑयल गरम किया और उसके अंदर जो है इसको फ्राई करने के लिए रखा है हमने। तो यहाँ हमारा फ्राई हो चुका था, इसे हमने जो है निकाला। अब डिश आउट करेंगे। आई होप सो आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।